عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم تابع بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير. صلوات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا بالقاسم محمد صلى الله عليه وسلم وعلى الطيبين الطاهرين المعصومين لا سيما على بقية الله الأعظم روحي وروح العالمين لتراب مقدمه الفداء. أما بعد، فقد قال الصادق عليه الصلاة والسلام: لا يقبل الله عملا إلا بمعرفة ولا معرفة إلا وبعمل. صلوات نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری پر محمد والے بیت محمد صلوات پڑھ لیجیے. میرا سفر بڑا عجیب و غریب ہے. اس کے بعد مجھے اندازہ ہی نہیں تھا کہ میرا سفر کتنا ہے. ابھی جب میپ چیک کی ہے تو بہت خطرناک پوزیشن ہے. صرف آدھا گھنٹہ میں نے پڑھنا ہے، اور اس آدھے گھنٹے میں تقریباً ڈیڑھ گھنٹے کا مضمون پڑھوں گا. آپ نے آج گیارہواں دن نے فرش اعضا بچھائے ہوئے ہیں، لیکن ایک بات کی سوچ نہیں ہے ہمیں، نہ مجھے ہے نہ آپ کو، اور وہ ہونی چاہیے. میں بھی محرم میں نے سیالکوٹ پڑھا ہے، تو مجھ سے بندے پوچھتے ہیں کہ بولا محرم کیسا پڑھا؟ میں نے غریب پڑھنے کو تو اس کہنے کو تو سارے کہتے ہیں میں نے اچھا پڑھا. یا کئی بندے میری تعریف کرتے ہیں، مطلب میں نے وہاں ایک جگہ محرم میں نے پڑھا ہے، وہاں کسی عالم کا پہلا محرم ہے. پہلے وہاں تین تین ذاکر پڑھتے تھے، اس دفعہ ایک ذاکر صاحب تھے میرے ساتھ اور ایک میں تھا. تو وہ کہتے ہیں ماشاء اللہ جی قبلہ بڑی اچھی جگہ آپ نے محرم پڑھا ہے، یہ پہلا موقع ہے کوالے میں اس علاقے میں ہے. میں نے کہا ساری تعریفیں توصیفیں پیچھے رہ جائیں گی، اصل بات یہ کہ اللہ قبول کر لے. اگر وہ قبول کرے تو تعریفوں کا فائدہ ہے، وہ قبول نہ کرے تعریفوں کا کوئی فائدہ نہیں. لیکن آپ نے فرمایا کونو بقبول العمل اشد اہتمام من نفس العمل، فرمایا نیکی کا تھوڑا سوچا کر، قبولیت کا زیادہ سوچا کر. آپ نے بتایا شامیانے لگائیے،
कालीन बिछाई, दरियाँ बिछाई, अच्छा जो खाना पकाना था, जो न्याज थी उसका एहतमाम, ये बहुत सोचा, सऊद का सोचा, पढ़ने वालों का सोचा, लेकिन आम तौर पर बानी कबूलियत का नहीं सोचता, मजमा कबूलियत का नहीं सोचता। तो मैंने ऐसे मेरा ऐसे यहाँ बैठा था तो एक मैंने हदीस निकली, इसी वजह से मैंने उसके सामने देख कर पढ़ा। वो हदीस ये है जिसमें आपके शट इमाम ने फरमाया, ला यकबल अमलन इल्ला बिमारिफा, अल्लाह मारफत के बगैर कोई अमल कबूल नहीं करता। अच्छा, मारफत का जो ये है कि मैं आपको पता है इमाम ज़माना के बारे में ज़्यादा पढ़ता हूँ, यानी मैं इस तरह कहूँ तो अच्छा हो जाएगा, मारफत इमाम ज़माना के बगैर कोई अमल कबूल नहीं है। अब मारफत इमाम ज़माना है क्या, क्या में हुई या ना हुई, ये चलो छोड़ दो, ये 10 दिनों में क्या इमाम हुसैन की मारफत हमें हुई या ना हुई, कि अल्लाह की मारफत हुई या ना हुई, कि आज़ादारी की मारफत हुई या नहीं हुई। इमाम सादिक ने कमाल कर दी, इसलिए मैंने ये फरमान आपके सामने खोल के पढ़ा है। सरकार ने फरमाया, इधर फर्श अदा पे बैठे बैठे हर बंदे को समझ आ जाएगी, उसे 10-11 दिनों में आज़ादारी की मारफत या इमाम ज़माना की मारफत या खुदा की मारफत हुई या ना हुई, बैठे बैठे हर बंदे को पता चल जाएगा। मौला वो कौन सा पैमान है? सरकार ने फरमाया, वला मारिफत इल्ला बे अमल, फरमाया अगर तेरी अमल में कोई तब्दीली आई है, तुझे मारिफत हुई है, मारिफत का मतलब है अल्लाह ने तेरा अमल कबूल कर लिया। और इसलिए सातवें इमाम ने फरमाया, अशर मुहर्रम गुजारने वालों की दो किस्में हैं, हैं दो किस्में हैं। सरकार ने कहा फरमाया, मनस्तवा यौमा फौ मगबून, इसी के साथ कनेक्टेड है, फरमाया जो बंदा जैसा अशर मुहर्रम से पहले था बिल्कुल वैसा ही अशर मुहर्रम के बाद है, फरमाया फौ मगबून, इसके साथ धोखा हो गया है, इसके साथ गबन हो गया, फ्रॉड हो गया, धोखा है, कि नहीं समझ रहा है कि मैंने बड़ी अज़ादारी की है, बड़ी मातमदारी की है, बड़ा मुहर्रम पड़ा है, बड़ा मसाइब पड़ा, बड़ा मैं रोया, मैंने बड़े लंगर का एहतमाम किया, बड़ी न्याजें खिलाई, इसके साथ हाथ हो गया। क्यों? सरकार ने फरमाया, अगर इसकी अज़ादारी कबूल हुई होती तो इसकी जिंदगी में कोई तब्दीली आ जाती। अगली बात फरमाया, मन काना आखर में ही शर्रा होमा, फरमाए जो मुहर्रम से पहले बेहतर था और मुहर्रम के 10 दिन गुजार कर बिगड़ गया, पहले फजर की नमाज का पाबंद था, मुहर्रम में रात देर गए तक मातमदारी करता रहा, सुबह की नमाज खाता रहा, फरमाए जिसकी हालत पहले से ख़राब हो गई, या वो बीवी जो आम दिनों में पर्दे का लिहाज रखती थी लेकिन मजलिस में जाने की दौड़ में पर्दा करना भी छोड़ दिया, एक बंदा वैसे बद अखलाक नहीं था लेकिन मुहर्रम में जब मतलब सबीले शबीले लगाई, लंगर चंगर पकाया, गर्मी लगी तो थोड़ा अखलाक की हालत भी बिगड़ गई। सरकार फरमाते हैं, अगर मुहर्रम के 10 दिन गुजार कर तेरे अंदर कोई खराबी आ गई है, फरमा समझ ले तेरा मुहर्रम कबूल, खाली मुहर्रम कबूल नहीं है। सरकार ने फावा फरमाया, फावा मलऊन, हम ऐसे बंदे से बेदार है, ला ताल्लुक है। अच्छा चलो खैर है, मायूसी नहीं है, सिर्फ हिसाब करें, अगर अब तक तब्दीली कोई नहीं आई ना तो चलो इसके बाद आ जाए तब्दीली को। एक तब्दीली मैं आपको देख बताकर आपको छुट्टी देने लगा, आप जानते हैं मैं मदरसे का उस्ताद हूँ, मैं कोई मुकर्रर कोई नहीं हूँ, मैंने यानी सबक 2-3 बताने होते हैं कि इन सबकों पर अमल करो। आइए इमाम तकी अलैहिस्सलाम से पूछते हैं, अल्लाहु सल्लल्लाहु मुहम्मद व आले मुहम्मद व अलैहि वसल्लम, मौला इमाम ज़मान रवाना फिदा से जुड़ा हुआ कोई अमल हमें बताइए, इमाम ज़मान रवाना फिदा के बारे में कोई ऐसा अमल बताइए जो नया काम हम शुरू करें ताकि वो नया अमल इस बात की दलीलों में हुसैन की मार्फत हुई है, क्योंकि मार्फत अमल के बगैर नहीं होती। और ये हजरत ने बयान उस वक्त फरमाया जब इमाम अलैहिस्सलाम से पूछने वाले ने पूछा था, लिमा सुम्मी अल कायम, आपके बारहवें का नाम अल्लाह ने कायम क्यों रखा? सरकार ने फरमाया, लिन्नु यकूमु बाद मौत ज़िक्र वर्तदाद अक्सर अल क़ालीन बे इमामते,
फरमाया इसलिए, कई दफ़ा मैं सियालकोट में मैंने लोगों को बताया था, उनको पिंडी में बताया, मैंने कह लिया उलमा मजलिस पढ़ते हैं आपके, तो ज़ाहिर ये पी फजल हुसैन शाह साहब की मेहनत, बल्क जहाँ हुसैन साहब की बल्कि मेहनत है, आपके इस पूरे इलाके पे उनके यानी ये नस्तियों के ज़रिए से खालिक ने बड़ी इनायत की आपके इस एरिए में। मैं कई इलाकों में हालात के काफ़ी मतलब नागुफ्ताबे हैं, अगर उलमा पढ़े तो मजमा थोड़ा होता है और अगर दूसरे भाई पढ़े तो मजमा ज़्यादा हो जाता है। तो वहाँ पर सरकार ने फरमाया उसका नाम कायम इसलिए रखा गया है क्योंकि वो क्याम करेगा अक्सर शियों के मुर्तद हो जाने के बाद, जी अक्सर शियों के मुर्तद हो जाने के बाद क्याम करेगा, और फिर वो क्यों मजहब से फिरेंगे, अलबैत का सीधा रास्ता क्यों छोड़ेंगे। फरमाए मौत जिक्र पहले बारहवें का जिक्र खत्म होगा, जब उसका जिक्र खत्म होगा लोग फिर दीन पर पक्के नहीं रह सकेंगे। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि एक निखार अपनी जिंदगी में लेकर आओ, और मेरी दरखास्त है ये खाली जबानी जमा खर्च ना हो, भाई मैं पढ़ छोड़िया था तई सोन छोड़िया, इस हद तक बात ना हो। आपने ज़िंदगी में इमाम ज़मान अरवा नाफिदा का जिक्र ज़्यादा करना है, तवज्जो तवज्जो, जितना जिक्र इमाम ज़मान ज़्यादा होगा उतना ही ज़्यादा आपकी मार्फत बढ़ेगी और उतना ही ज़्यादा गुमराही के चांस कम होते जाएंगे। अब इमाम ज़मान का जिक्र कैसे करना है? मासूम ने फरमाया हमारे बारहवें का जिक्र दो तरीक़ों से कर रहा हूँ, मैं जल्दी से दो तरीके से आपको छुट्टी दूँ। फरमाए सबसे पहला तरीका, फरमाए उसका जिक्र जबान से करो, और दूसरा जिक्र है दिल से। एक जबान से जिक्र है, दूसरा जबानी जिक्र तो आपके बच्चों को भी आता है। दुआ इमाम ज़माना पढ़ो, दुआ अल्लामा कुल्ले वली कुल हुज्जत इब्ने हसन, ये सलामती इमाम ज़मान की दुआ है, ये दुआ पढ़ो, या फर्ज करो वो दुआ आहद पढ़ो। हाँ ये जबानी जिक्र है हजरत का और उसके बड़े फायदे हैं। और मेरी दरख्वास्त है जवानों दुआ शुरू कर दो, मैंने कई दफ़ा पढ़ा भी होगा लेकिन हमारी कौम बातें बार बार भूल जाती है। मेहरबानी करो अपने घरों में दुआ आत को पढ़ाओ, अपने बच्चे बच्चियाँ बीवी सबको कहो दुआ आत पढ़े। और आप ही जितने बैठे हो घबरा के मेरी बात पसंद कोई नहीं है, ना पसंद है मुझे तो परेशानी कोई नहीं, मैंने खाली आप तक पैगाम पहुंचा दिया कि इमाम ज़मान की एक ज़बानी याद का तरीका एक उनके लिए दुआ आहद रोज़ाना। मफातिहुल जनान में भी यह टूलकिट मोबाइल में एप्लीकेशन है उसके अंदर भी मौजूद है, और कितनी प्यारी दुआ है। तेरे साथ एक इमाम फरमाते हैं जो 40 दिन देवाल का मोमिन दईवाल का मोमिन 40 दिन जब मुसलसल हो जाएंगे ना बारहवें के लिए दुआ आहद पढ़ते पढ़ते, फरमाया अगर वो बारहवें के जहूर से पहले मर भी गया उस वक्त तक बारहवें का लश्कर नहीं चलेगा जब तक ये दईवाल का मोमिन कब्र से उठाकर इमाम की फौज का हिस्सा नहीं बना जाता। बस एक तो दुआ आद के जरिए इमाम ज़मान को जबान से याद करना है, और दूसरा जहूर और सलामती इमाम की दुआ मांग कर जबान से याद करना है। एक दरख्वास्त करूं आपको, दरख्वास्त पता क्या है? दरख्वास्त ये, अब और मैं आपको एक इतना जबरदस्त तरीका बताने जा रहा हूं, इतना जबरदस्त तरीका कि आपकी सोच है। आपके घर में बीमारी आई हुई है, अपने बीमार को जहन में रख लेकिन दुआ फिर बीमार के लिए ना मांग, सवाद आ जाता है यकीन जन बंदा खुद ब खुद इमाम ज़मान के इश्क के रास्ते पे चल पड़ता है। तू कह या अल्लाह तू जानता है मेरा बच्चा बीमार है लेकिन या अल्लाह मेरे बच्चे को रहने दे, तू नबी के बेटे के जहूर में ताजीर फरमा, तू मेरे जमाने के इमाम को सेहत और सलामती अता फरमा, या अल्लाह तू जानता है मैं मकरूज हूँ, या अल्लाह तू जानता है मुझे मेरे पास औलाद नहीं है, या अल्लाह जानता है मेरा रोजगार को ढंग का नहीं है, या अल्लाह मेरे मसले रहने दे, तू नबी के बेटे को सेहत और सलामती अता फरमा, तू इमाम ज़मान के ज़ुहूर में ताजील फरमा। तेरे मासूम इमाम फरमाते हैं जब तू अपनी दुआएं साइड पर रखकर जमाने के इमाम के लिए दुआ करेगा फिर तुझे दुआ मांगने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बारवा खुद तेरे लिए दुआ के हाथ उठाए।
और एक एक इशारा दो और वो इशारा ये सरकार ने फरमाया ला यंजू मिनहा इल्ला मन सबतो बिल कौल बे इमामते व वफ़क़ू लिदुआ बे तअजील फरज। सरकार फरमाते हैं गैबत के दौर में बड़ी तादाद में शिया गुमराह होंगे, लेकिन फरमाया गुमराही से बचना है तो दो काम कर। समझ आई कौन, ये गुमराही से बचना है दो काम कर। सबसे पहले फरमाया बारहवीं की इमामत पर अकीदा पक्का रख। एक इंजीनियर जैसा चवल बंदा चुने एक सवाल उठाकर तो इमाम जमान पर तेरा अकीदा कमजोर ना कर दे। सोच इतने पह जाकर पता नहीं साढ़े बार में है या कोई ना। सरकार ने फरमाया उसकी इमामत पर अकीदा पक्का रख, और फरमाया फिर अल्लाह अगर तुझे अकीदा पक्का रखने के साथ दिल से उसके जहूर की दुआ मांगने की तौफीक दे तो समझ ले तू सीधे रास्ते पे चल रहा है। गैबत में सीधे रास्ते पे है। लो जी ये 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 एक जिक्र, ये जिक्र जमानी की दो मिसालें मैंने आपको दी थी इमाम जमान की, और जिक्र अमली फिर से ऊपर है। ओए होए वही मार्फत है, जिक्र अमली ही मार्फत है। ये समझिए कि मेरा चलो वजीद मेरे आगे ये बच्चा है हमारा अपना, तो की हौसला अफजाई किया करे जो नए खतीब आते हैं। हमें बहुत जरूरत है मिंबर खाली पढ़ा यकीन जाना, बंदा कोई नहीं है बिस्मिल्लाह। तवज्जो, बस मैं आखिरी जुमला कह रही शुक्र आगे मेरे सफर भी माशाल्लाह काफी है। मैंने दो घंटे में भी इतना ही पढ़ना था अभी आपके सामने पढ़ के डर। दिल से याद ये क्या है, ये सबसे अहम है, सबसे अहम जुमला छठे इमाम का सरकार ने फरमाते हैं ला इला इल्लल्लाह मिना जिक्र वलेसा जिक्र। फरमाए ला इला इल्लल्लाह अगरचे जिक्र की एक मिसाल है लेकिन ये सारा जिक्र रहेंगे। बोला फिर वो जिक्र क्या है। फरमाए असल जिक्र खुदा ये है तुझे हर मौके पर याद हो मेरा कोई रब है। याद इधर हो, याद इधर नहीं इधर। आयतुल्ला आयतुल्ला जवादी अमली फरमाते हैं वो जो मासूम फरमाए 70 दफ़ा अस्तग़फ़िरुल्लाह कहेगा तो ये हो जाएगा, 100 दफ़ा पढ़ेगा तो वो हो जाएगा। अगर जवादी अमली फरमा रहे थे कि असल इस्तग़फ़ार वो है जो एक दफ़ा दिल से निकलेगी। 70 दफ़ा कहने की हिकमत यह, हो सकता है पहली दफ़ा दिल से ना निकले, हो सकता है दूसरी दफ़ा तीसरी चौथी छठी 70 में से कोई एक दफ़ा होगी जब दिल से निकल जाएगी। तो समझ आई, ये दिल इधर इमाम जमान की याद हो, दिल में इमाम जमान की याद हो। मैं इसको इससे बेहतर बयान नहीं कर सकता, और यही मार्फत इमाम जमान भी है। सरकार ने फरमाया फलयामल कुल्लु मुरइन बिमा यक़रबु बिही मिन महब्बतिना वलयतजन्नब मा युदानी मिन कराहियतिना व सख़तिना। खुद फरमाया इमाम जमान ने मुझे याद करने का असल तरीका क्या है। सरकार ने फरम अपने हाथों से लिखा शेख मुफीद के खत में, फरम मुफीद मेरे शियों को कह दे कोई काम करने से पहले एक सोच सोचा कर, तेरा ये काम मेरे जमाने के इमाम का दिल तो नहीं दुखाएगा। ये अमली याद है, ये प्रैक्टिकल याद है। मैं एक इशारा देता हूँ जल्दी से आपको। एक जवान औरत ने घर में बुराई की नीयत से बुलाया, कहा मेरा अब्बा बीमार है। जवान अंदर गया, उसने चुटकी लगाई, कहा गुनाह कर बाइज्जत निकाल दोगी, गुनाह नहीं करेगा तो मैं जो है वो शोर मचाती हूँ, इस मेरी इज्जत लूटने आया था, बेइज्जत हो जाएगा। शैतान ने सहारा दिया, उसने कहा मजबूरी है यार जाने दो। लेकिन उस औरत के करीब गया फिर दिल में सोचा आज तक किरदार के दामन पर धब्बा ही कोई नहीं था, आज अगर पहली दफ़ा मेरे दामन किरदार पे धब्बा लगा और मैं इसी हाल में मर गया खालिक को जवाब क्या दूंगा। उसने जबान से तस्बीह कोई नहीं की, ला इलाहा इल्लल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह अल्लाह, कोई तस्बीह नहीं की, लेकिन दिल ने कहा खुदा है, उसके सामने जवाब दे। ईरान के कालम ने बड़ा प्यारा जुमला कहा, उन्होंने कहा कि ये तलकीन इतनी दफ़ा 3 दफ़ा पढ़ने का हुक्म है ना, जान निकल रही हो तलकीन पढ़ो। ठीक ठीक है जी। अच्छा खदमत मर्ज करूँगा कि कबर में
लिटा कर तलकीन पढ़ो, तवीज़े कमर बंद करके तलकीन पढ़ो। ये तीन तलकीनें, सवाल तो तीन बड़े सवाल हैं, और रब्बे का, नबी का, इमामे का, रब कौन, नबी कौन, इमाम कौन, ये तो छोटे छोटे इन बच्चों को भी याद है। तो आयतुल्लाह खुमैनी उनको भी ये तलकीन पढ़ाई गई तीन दफ़ा, आयतुल्लाह गुलबेगानी को पढ़ाई गई, बड़ी बड़ी अल्लामा हिल्ली ने यही तलकीन सुनी है। इतने बड़े बड़े उलमा, उनको कोई नहीं पता था कि हमारा इमाम कौन है। यार तुसी मैंने उन, मैं आया हूं ना, आप मेरे को किबला एक मिनट, आपसे बड़ी जरूरी बात आपको बतानी है। दस वरी अल्लाफनार बे बकरी, भाई मैं मैट्रिक पास हूं, ये मुझे अल्लाफनार बे बकरी क्या पढ़ा रहे। लेकिन उस आलिम ने फरमाया हाँ इधर तो जुबान पे, जब गोगन सवाल तेरा इमाम कौन है बारह, इधर तो जबान पर नाम आ जाएगा, लेकिन कब्र में हर बंदे की जबान पर नाम नहीं आएगा। जागना जवानों, फरमाया कब्र में जब सवाल होगा तेरा इमाम कौन, उस बंदे की जबान पर इमाम जमान का नाम आएगा जिसकी इस जिंदगी में इमाम को मानने का कोई असर था। एक ईरान के अंदर एक सैयद थे जिनकी बड़ी मुलाकातें थी इमाम जमान के साथ। सरकार उसके शहर में आए, फरमाया सैयद इस कब्र पर फातिहा पढ़। उसने अर्ज किया मौला इतना बड़ा कब्रिस्तान है, ये सारे शिया एक कब्र पे फातिहा की हिकमत। फरमाया इसने जिंदगी में मेरा दिल नहीं दुखाया, ये दिल से याद इमाम है। आंख उठाने से पहले सोचता था मेरे आका के दिल पर क्या, जबान चलाने से पहले सोचता था मेरे आका के दिल पर क्या गुजरेगी। और इतना स्वाद है, यकीन जानो मैं इसको कभी एक्सपेरिमेंट मैंने किया, इतना मजा है। लेकिन मैं आपको कैसे बताऊँगा, आप अल्हम्दुलिल्लाह उलमा की तरबियत किए हुए लोग हैं। जवानों आपके लिए मैं कह रहा हूँ, ये मैं बुजुर्गों को नहीं कहते, मेरे लिए बड़े मोहतरम है, आप भी मोहतरम हो, लेकिन आप चूंकि नई नस्ल है मैं आपको कहते हूँ, यकीन जान तेरे मोबाइल में कोई गंदी तस्वीर आती है उसको देखने में तेरा मजा नहीं है जितना ये कह के उसको साइड लाइन करने में मजा। खालिक ने ये आंखें हराम देखने के लिए नहीं, बतूल के बेटे के दीदार के लिए अता फरमाया। मौला हुसैन का मुहर्रम खत्म हो गया, मसाहिब मेरा बच्चा अजीज है, मेरा शागिर्द है, बेटा है, पढ़ेगा। मौला हुसैन का मुहर्रम खत्म हो गया, अली की बेटी का मुहर्रम शुरू हो गया। लेकिन अल्लाह अली ने की नकन मरहूम फरमा देते, हुसैन का मुहर्रम आसान था, ज़ैनब का मुहर्रम मुश्किल। कल जब मौला हुसैन ने ज़ीने ज़ुल्जनाह को छोड़ा ना, हुसैन का मुहर्रम खत्म हो गया, ज़ैनब का शुरू हो गया। वो फरमाते थे हुसैन का मुहर्रम आसान है, क्यों, शहादत हुसैन का मुहर्रम है, इसकी खानदान में बड़ी मिसालें मौजूद हैं। अल्लाह अकबर, हजरत हमजा शहीद, पाक पैगंबर शहीद, मौला कैनात शहीद, नबी की जख्मी बेटी शहीद, इमाम मुज्तबा शहीद, जाफर तैयार, हजरत हमजा, एक तवील फहरिस्त शहादतों की। लेकिन कहा जो ज़ैनब को मुहर्रम है इसकी कोई मिसाल पहले मौजूद नहीं है, क्यों, का उसने शराबी से बोलना था जिसकी माँ का जनाजा रहा था। उस बीबी ने शामे गरीबा पहरे देने थे, जले हुए बच्चे, जो बच्चे हुए जो बच्चे कहती मैं इकट्ठे करके, उसने अल हाफिज वल हफीज कहना था। अल्लाह अकबर, जिसके हमसाई में रहने वाला अली अपने अभी तालब का साहबी पूछता था, या अली आपके घर में कोई पर्दादार रहती है। उसके तो नहीं आ जाती। तू कौन होता है मेरे पर्दादारों का पूछने मौला, मेरी जरूरत नहीं है। लेकिन कहते या अली तेरे घर से इस पांच साल में न किसी पर्दादार को निकलते हुए देखा, ना किसी पर्दादार को घर में आते हुए देखा, ना घर से निकलते हुए देखा, ना किसी पर्दादार की आवाज। और अल्लाह जानता है अली की बेटी ने अपना मुहर्रम निभाया। मेरे पास टाइम है, चंद जुमले में कह जाता हूं, मुहर्रम निभाया और कमाल तरीके से निभाया। मैं एक इशारा देता हूं आपको,
कि मैं सीद मोहम्मद यार शाह साहब जिनको याद है, आप में से कई बंदों ने यार शाह साहब को सामने सुना होगा, बड़े आरफ इंसान थे। वो फरमाते होते थे हुसैन और अकबर खेमों से ऐसे चले जैसे घर से जनाजा उठता है। मातम की अली की बेटियों बाकी अब्बास की दीवान की पर भी मातम नहीं हुआ, अलम आया फिर अली की बेटियों ने बड़ा मातम किया। कासम की रवानगी पर मातम नहीं, असगर की रवानगी पर मातम नहीं हुआ। लाशें वापस आए फिर परदादौर ने मातम किया, लेकिन बाप बेटा इतने मातम के शोर में खेमों से चले, लगता था घर से जनाजा उठता है। शहीद मुतारी, और आप जानते हैं जनाजा उठता है ना, परदादार बीबियां पीछे चलती हैं जनाजे के आखिरी दरवाजे तक। जनाजे देखे ना, अरे आराम क्या हो गया, आखिरी दरवाजे तक अल्लाह जाता है। परदादार बीबियां चलती हैं जनाजे के पीछे, आखिरी दरवाजा आता है ना, मर जनाजा लेकर निकल जाते हैं, परदादारों के कदम रुक जाते हैं, जिगर फट जाते हैं। अल्लाह अकबर, हुसैन ऐसे चले जैसे जनाजा उठता है। शहीद मुतारी कहते हैं दो ज़ैनब हैं कर्बला में, अगर ये दो ज़ैनब कर्बला में ना होती ना, हुसैन का मिशन कामयाब नहीं हो सकता था। एक है आखिरी विदा से पहले वाली ज़ैनब, एक है शाम गरीबा वाली ज़ैनब, का ये दो ज़ैनब है। शहीद बुजुर्गवार फर्क है, शहीद कहते हैं वो जो पहले वाली ज़ैनब है ना, उसका दिल इतना कमजोर था। हुसैन का पहला कदम आया ना खेमों से बाहर, ज़ैनब आश खा के जमीन पे गिर पड़ी। ज़मीन पे गिर पड़ी, मुड़कर फरमाया ज़ैनब बेन हौसला बोलो, सैने फरमाया ज़ैनब हौसला, तू अगर हिम्मत हार जाएगी मेरा काफिला कौन संभालेगा, सज्जाद बीमार है, तू काफिला सालार है। अल्लाह मलक साहब को सेहत दे, मलक साहब का इतना प्यारा लफ्ज है, इतना प्यारा लफ्ज है। वो फरमाते हैं करबला की शेर दिल खातून, पता नहीं आपको याद है या नहीं है, वो काम कर गई जो मर्दों के बस से बाहर। करबला है विश्ता हजरत शब्बीर का हाशिया जिस पर मिलेगा ज़ैनब दिलगीर का। ज़ैनब मैं ज्यादा पढ़ने की हिम्मत नहीं है। ज़ैनब अगर तू हौसला हार जाएगी ना, इस तरह गश करेगी, फिर इतना तो बता, फिर असगर की माँ को कौन संभालेगा, कासिम की माँ को कौन संभालेगा, शाम गरीबा मेरे बिखरे हुए यतीम कौन जमा करेगा, शराबी के दरबार में कौन बताएगा हुसैन बागी नहीं था नमाजी था। अल्लाह अकबर, जैसे कहा ना ज़ैनब हौसला, शहीद मुतारी कहते फिर करबला ने एक और ज़ैनब देखी है। अब एक और ज़ैनब है जिसका दिल इतना मजबूत हो गया, वो काम कर गई जो मर्दों के बस से बाहर है, वो काम कर गई जो मर्दों के बस से बाहर है। अल्लाह जाता है शाम गरीबा, जो कुछ करबला में हुआ ना मर्द के मर जाने के लिए काफी था, लेकिन ज़ैनब ना घबराई है ना मरी है। क्यों नहीं घबराई, शायर ने कहा उसने देखी कम सिनी में अपने दरवाजे पे आग, इसलिए जलते हुए खेमों में घबरा। और मलक साहब के बिला बहुत प्यारा पढ़ते हैं यार, अल्लाह ने सेहत दे हमारी जिंदगी, मलिक साहब जैसे लोगों को लेकर किबला पढ़ते होते हैं, अगर खाली ज़ैन करबला आ जाती मर जाती रहना। माँ की झोली से सीख खर आई थी, मैंने कहाँ कहाँ तक जाना है, मैंने किस किस से बोले, आखिरी जुमला जी शायद मैं सलाम पढ़ ही ना सकूँ, अल्लाह अकबर, बल्कि चलो ये सलाम चूंकि जरिया है नजात का, इसलिए तो जुमले पढ़ के मेम्बर अपने बच्चे के हवाले करता हूँ। अस्सलामु अला हुसैन वला औलादी हुसैन।
वाला अखातील हुसैन। अल्लाह जाते आखिरी विदा के बाद एक और ज़ैनब है, अल्लाह अकबर। ये वही ज़ैनब है अल्लाह अकबर जिसको 28 रजब सारे बनी हाशम ने मिलकर सवार किया, लेकिन 11 मुहर्रम का दिन आया, अली की बेटी ने सारा काफिला सवार कर दिया। जब कर चुकी सारा काफिला सवार, रिवायत के लफ्ज़ अजीब है, अल्लाह जाते जो बनी हाशम के बगैर सवार नहीं होती थी वो आखिरी विदा से पहले वाली ज़ैनब, लेकिन आखिरी विदा के बाद वाली ज़ैनब सारा काफला 11 मुहर्रम खुद सवार किया, आखिर में सज्जाद को भी खुद सवार किया। जब सारा काफला सवार कर चुकी, रिवायत के लफ्ज अजीब है, नजरत यमीन शिवाला, ज़ैनब ने कभी दाएं देखा कभी बाएं देखा, फरमाया किधर गए मुझे मदीना से सवार। अजरकमल अल्लाह, अली की बेटी इतनी मुश्किल से जो सवार हुई थी अल्लाह अकबर, फिर कूफा तक नहीं ऊंट की पूंछ सी उतरी। नहीं मेरा भाई, अभी ऊंट चंद कदमों पे गया था, ज़ैनब ने मंदिर देखा। थक नहीं यार, थक नहीं, मैंने जुमला पढ़ना। ज़ैनब ने मंजर देखा, जो बंदे बैलमा को सुनने वाले लोग जरा सर उठा मेरा जुमला सुनना। जमाने के इमाम से बड़ा आलिम कोई नहीं होता, जमाने के इमाम से बड़ा साबिर कोई नहीं होता। अल्लामा मामकानी बहुत बड़ी हस्ती गुजरी है, वो बीबी ज़ैनब पे जुमला लिखा, फरमा ज़ैनब वमा अदराक मा ज़ैनब, इंसान नहीं समझ सकता ज़ैनब क्या है। अल्लाह अकबर, अल्लामा आपने क्यों फरमाया बंदा नहीं समझ सकता ज़ैनब क्या है। फरमाया जिस मकाम पर सज्जाद का सबर जवाब दे जाए, उस मकाम के ज़ैनब के सबर ने जवाब नहीं दिया। हुसैन की लाश देखी, सज्जाद के चेहरे पे मौत की जर्दी आई, लेकिन ज़ैनब ना घबराई। फरमाया या बकियत अलमाज़ीन, सज्जाद मैंने 72 में से एक मुश्किल से बचाया। आखिरी जुमला हाथ उठा, दुआ के लिए शर्म न कर, मेरा मालिक किसी मोमिन को खाली हाथ न उठा। तुझे उस वक्त का वास्ता जब ज़ैनब ऊंट की पूंछ से सज्जाद को तसल्लियां दे रही थी। फरमाया सज्जाद अगर मर जाएगा फूफियों का आसरा कौन बनेगा। मलिक साहब किबला पढ़ते होते, अल्लाह उन्हें सेहत और जिंदगी अता फरमाए। मैंने किबला से कई बार सुना, ज़ैनब ने तसल्ली दी, लेकिन सज्जाद के चेहरे से मौत की जर्दी नहीं हटी। अल्लाह अकबर, फिर ज़ैनब ने ऐसा काम किया, सज्जाद को बाबा का लाशा बुला दिया। सुनेगा ज़ैनब ने क्या किया, अपने आप को खड़े ऊंट से ऐसे गिराया जैसे